हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम नौका दास हुआ और बेसिकली सारे से बिलोंग करता हूँ दोस्तों। AWPL फाइटर हूँ और आज दोस्तों एक बहुत बेहतरीन रिजल्ट के साथ आपके साथ आ रहा हूँ मैं आज। और ये रिजल्ट दोस्तों एक वायरल से हुई खांसी के संबंध में है और पिछले 7 सालों से दोस्तों। और आज हम जहाँ पे बैठे हैं दोस्तों, ये कबीर चौक रायगढ़ दोस्तों। और आप देख पा रहे हैं माँ जी को पिछले 6 से 7 सालों से खांसी की समस्या थी। और खांसी समस्या ऐसा तो दोस्तों जो वायरल की वजह से। तो आइए सुनते हैं इन्हीं की जुबानी, इन्हीं के मुँह से कि आज के दिन में इनका रिजल्ट कैसा रहा और क्या समझ है। तो मम्मी नमस्ते। वैसे आपको समस्या कितने सालों से था समस्या? सात साल। कैसे कैसे समस्या होता था खांसी में? हाँ। और नींद ठीक से आता था कि नहीं? बढ़िया सभी नींद आ रहा है। और खांसी आपको कितने हद तक खत्म हुआ है? हाँ। क्या क्या दवाई चला रहे हैं अभी आप? अब ये देख पा रहे दोस्तों, ये जो एलर्जी ड्रॉप है हमारे AWPL का, एक काढ़ा दोस्तों, कोई फूड सप्लीमेंट या कोई अंग्रेजी दवाई नहीं है, ये इनका चल रहा था। और आप नेक्स्ट देखेंगे इम्यूनिटी ड्रॉप करके जो काली काली सूखी खांसी के लिए काम आता है। और एक पंच और लगभग कितने महीने चला रहे हैं मम्मी आप लोग इसको? पिछले 1 महीने चल रहा है। अभी इनका नेक्स्ट डोज चलने जा रहा है अभी। और अभी कैसा लग रहा है आपको? पहले की तुलना में अभी कैसा महसूस कर रहे हैं? खांसी काफ़ी कम हुआ या कुछ फर्क पड़ा? तो आगे क्या बोलना चाहेंगे? यहाँ मरीजों को यहाँ का दवाई यूज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? हाँ, चलिए। तो दोस्तों, विश ऑल द बेस्ट। थैंक यू।